हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू वीडियो। गाइस आज हम दोबारा से खेलेंगे लॉन वुल्फ रैंडम प्लेयर के साथ। तो भाई मैच करते हैं स्टार्ट बिना किसी देरी के। तो भाई आजकल जो है ना मैच में बड़े तगड़े तगड़े ओपोनेंट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो शॉटगन ये बहुत ही ज़्यादा फेवरेट हो चुकी है, क्योंकि भाई इससे हेड जो है ना मक्खन की तरह लगते हैं। तो दूसरा राउंड काफ़ी जदोजहद के बाद हम हार चुके हैं, ठीक है। इससे वो भाई बॉडी खेल रहा था, तो कोई नहीं। अभी MP40 उसकी टर्न थी, उसने MP40 लिया, ठीक है। वो निकल आया बंदा। तो भाई ओए डैमेज अच्छा खासा दे रहा है। ये MP40 वगैरह में ही प्लेयर है बंदा, UMP MP40। तो भाई अभी वहीं पे छुपा हुआ है, वहाँ से निकला आ रहा है पीछे ही। असल में मेरे पास एबिलिटी है वो जो HP वाली है ना, वो वाली। तो ये रहा बंदा, बिल्कुल गलत लग गया यार। तो चलो भाई MP40 है, तो मैडी करते हैं पहले। मैडी होगी तो फिर कुछ चांस बन जाएंगे जीतने के। मेडिकेट करते हैं, उसके बाद अभी रश करते हैं इस पर। ये बंदा बच गया भाई, बच गया। मेरी भी HP देखो, ये रहा भाई। किस्मत ही है इस राउंड में, कसम से बच ही गया। कोई उम्मीद नहीं भाई बचने की, बंदा बड़ा ख़तरनाक खेल रहा है अभी। तो ओपोनेंट जो है ना वो इस दफ़ा तगड़े आ रहे हैं, दूसरी तीसरी दफ़ा से ना बहुत ही ज़्यादा पहले से तगड़े। पहले भी अच्छे थे, लेकिन इस दफ़ा जो है ना वो भाई बहुत ज़्यादा तगड़े ओपोनेंट्स आ रहे हैं। तो मेडिकेट करते हैं, फिर उसके बाद हेल्थ करके अपनी फुल, तो इस पर रश करेंगे उसके बाद। तो भाई बंदा जो है वो खड़ा है, बंदा तो वो रहा। तो डैमेज पड़ रहा है उसको। अभी हमें पता चलता रहेगा कि बंदा जो है भाई किस तरफ। ये रहा बंदा, तो बच गया। फिर से रश कर रहा है, ये गया। देखो बंदा फुल गुस्से से लाल होगा कि भाई ये क्या ही हो रहा है उसके साथ। MP40 उसने खुद ही लिया, खुद ही उससे मर रहा है। दोनों राउंड अल्लाह ने किया तो हमने निकाल लिए 2 राउंड। अभी स्नाइपर है, तो भाई बंदा भी कवर में रह खेल रहा है। तो स्नाइपर से हम तो वैसे ही कवर में रहते हैं, कोई मसला ही नहीं होगा। इसको आने दो सिर्फ। ये बच गया भाई। आजकल ये जो ग्लिच है ये बहुत ज़्यादा है। एम हेड पे, लेकिन बॉडी का डैमेज पड़ता है। अभी ये मुझे मार देगा, इतने मौके तो भाई नहीं मिलते। अभी ये मार देगा मुझे लगता है। तो भाई देखो आप लोग भी के भाई बंदा निकल ही नहीं रहा। ये रहा, तो गया भाई 750 हेडशॉट के साथ। तो भाई बहुत ही एपिक मैच हो रहा है। तो एक राउंड और वो जीता है, ठीक है, उसी गन से। UMP अभी उसने लिया है। ये UMP का सेकंड राउंड है, फर्स्ट राउंड वो जीता है, ठीक है। बड़े ख़तरनाक तरीके से जीता है भाई। इधर से उसने नीचे ही नहीं उतरने दिया, ऐसे उसने हेड मारे हैं बड़े ख़तरनाक। 42 का डैमेज, पहले भी अच्छा खासा डैमेज, इसलिए रश करेंगे इस पर। किधर गया भाई, इसको डैमेज पड़ रहा है, लेकिन यहाँ से निकला है बंदा, निकल के वो सामने है। फिर से डैमेज अच्छा खासा भाई डैमेज पड़ा है। अभी तो रश करें तो ही बंदा मरेगा। अरे ये रहा बंदा, किधर गया, बच गया। या भाई साहब आज का मैच जो है ना बड़ा बेहतरीन मैच हुआ है। तो भाई मज़ा आता है ऐसे प्लेयर के साथ खेलने में। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही। अगर ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को करें लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।